भारत की आज़ादी के बाद भी हिंदुस्तान का पॉलिटिकल नेचर कहीं ना कहीं वेस्टर्न और ब्रिटिश इन्फ्लुएंस के अंडर रहा। इसका असर कुछ यूं पड़ा कि हमारा एजुकेशन सिस्टम, हमारी एडमिनिस्ट्रेशन, हमारी सोचने और समझने की क्षमता बराबर ब्रिटिश के इन्फ्लुएंस में रही। जहां हमारे पहले प्राइम मिनिस्टर जवाहरलाल नेहरू ब्रिटिश सरकार के काफी नजदीकी थे, वहीं इंदिरा गांधी का वह दौर था जो कम्युनिस्ट्स हिंदुस्तान की सरकार, हिंदुस्तान की एजुकेशन सिस्टम और हिंदुस्तान के कल्चरल एक्टिविटीज में काफी अंदर तक सेंध मार पाए। जय हिंद। मिस फायर के इस तीसरे एपिसोड में मैं आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। आज हम बात करेंगे हिंदुस्तान के एजुकेशन सिस्टम, हिंदुस्तान की डिस्टॉर्टेड हिस्ट्री और किस तरह से हिंदुस्तान के उस एजुकेशन सिस्टम में इस डिस्टॉर्टेड हिस्ट्री का एक अमूल्य योगदान है। देखिए, कहानी सुनाने के कई तरीके हो सकते हैं। जरूरी नहीं है कि कहानी सुनाते समय आपको झूठ का प्रयोग करना पड़े, परंतु कहानी सुनाते हुए यदि आप उसके पीछे का भाव या उसके पीछे का इंटेंट थोड़ा सा बदल दें तो वह कहानी सत्य को तथ्य के रूप में इस्तेमाल करते हुए भी झूठ का प्रोपोगेंडा कर सकती है। 1851 में जॉर्ज हेलियोएक ने जब पहली बार सेक्युलर शब्द का इस्तेमाल किया तो शायद ही कोई जानता था कि हिंदुस्तान के एजुकेशन सिस्टम और हिंदुस्तान के पॉलिटिकल सिस्टम में यह कैसी उथल पुथल मचाने वाला था। हिंदुस्तान जो पहले से ही एक धर्मनिरपेक्ष राष्ट्र रहा है, जो इस्लाम के आक्रमण और अंग्रेजों के आक्रमण से पहले से ही धर्मनिरपेक्षता को न्याय का एक अभिन्न अंग मानता हुआ आगे बढ़ रहा था, वहां सेक्युलर शब्द का प्रयोग कुछ मान्य नहीं था। पर बावजूद इसके 42nd अमेंडमेंट 1976 में इंडिया के कॉन्स्टिट्यूशन में सेक्युलर शब्द को घुसा दिया गया। जी हां, यही दौर था इमरजेंसी का भी। इमरजेंसी वो दौर था जिस समय इंदिरा गांधी ने डेमोक्रेटिक नेचर को चैलेंज करते हुए लगभग सारी ही ताकत अपने हाथ में रख ली थी। जो भी व्यक्ति उनकी पॉलिसीज को चैलेंज करता, या तो वो जेल में था या तो वो भागे भागे फिर रहा था। यह वो दौर था जब पार्लियामेंट में केवल उनकी हां में हां मिलाने वाले लोग ही बैठ रहे थे, तो बहुत आसान था कोई भी अमेंडमेंट कर देना। लेकिन सेक्युलर शब्द आखिर हमारे लिए इतना इंपॉर्टेंट क्यों है, और आज हम एजुकेशन सिस्टम से सेक्युलर शब्द को जोड़कर क्या दिखाना चाह रहे हैं। 1969 और 1970 में एक कमिटी बनाई गई। यह कमिटी इंदिरा गांधी के अंडर बनाई गई और इसके पहले चेयरमैन मिस्टर जी पार्थसारथी थे। मिस्टर जी पार्थसारथी की इस टीम में 5 लोग थे और उनमें से एक व्यक्ति थे डॉक्टर एस.एल. बहिरप्पा। जी हां, ये डॉक्टर एस.एल. बहिरप्पा वही जाने माने ऑथर हैं जिनकी किताबें ज्यादातर डिबेटेड रही हैं, जिनके आर्टिकल्स पर बहुत डिबेट होता है और जो ज्यादातर मार्क्सिस्ट और कम्युनिस्ट के आंख के कांटे बने हुए। तो हुआ कुछ यूं कि पहली ही मीटिंग में जी पार्थसारथी जी ने अपने भावों को लोगों के सामने रखा। उन्होंने कहा कि इस कमेटी का काम यह है कि किस तरीके से इतिहास को उस एजुकेशन सिस्टम का पार्ट बनाया जाए जिससे कि आगे आने वाली जनरेशंस में नफरत के बीज पैदा ना हो। इस बात को समझने के लिए जब डॉक्टर एस.एल. बहिरप्पा ने मिस्टर जी पार्थसारथी से कहा कि वे अपनी बात को समझाएं, तो उन्होंने एग्जाम्पल दिया कि यदि वे इतिहास में कुछ ऐसा पढ़ाते हैं जो यह बताए कि किस तरीके से सोमनाथ के मंदिर को लूटा गया आतताइयों द्वारा और वहां पर कत्लेआम मचाया गया, किस तरीके से काशी और मथुरा के मंदिरों का विनाश हुआ और उसके ऊपर मस्जिदें बनाई गई, तो आगे आने वाली जनरेशन में माइनॉरिटीज हमेशा अपने आप को अलग महसूस करेंगी और मेजॉरिटी उनसे नफरत करेगी। इस बात पर डॉक्टर एस.एल. बहिरप्पा ने फिर एक बार उनको रोकते हुए कहा कि अगर वे चाहते हैं कि इतिहास को बदलकर पढ़ाया जाए, तो क्या जब
हिंदुस्तान के लाखों लोग काशी और मथुरा जाकर जो पूजा अर्चना करते हैं, उन्हें यह दिखाई नहीं देगा कि उनके मंदिर किस तरीके से क्षतिग्रस्त पड़े हैं, किस तरीके से एक टूटी हुई गौशाला में उन्हें अपनी पूजा अर्चना करनी पड़ती है। और क्या जब ये लोग अपनी पढ़ाई से ऊपर उठकर इधर उधर देखेंगे, अपने आसपास देखेंगे, उन्हें सत्य का आभास नहीं होगा? और क्या उस समय वे छलावा महसूस नहीं करेंगे? तो जी पार्थसारथी ने उन्हें यह बोलकर टाल दिया कि वे उनकी स्कॉलरशिप की बड़ी प्रशंसा करते हैं और वे चाहते हैं कि वे उसके ऊपर एक आर्टिकल लिखें, परंतु वे एजुकेशन सिस्टम को इस आधार पर नहीं बना सकते। खैर, ये जंग यहीं खत्म नहीं हुई। डॉक्टर एस.एल. बहिरप्पा ने फिर अपनी बात को रखते हुए कहा कि हिंदुस्तान में पैदा हुआ हर वो शख्स, चाहे वो मेजॉरिटी हो चाहे वो माइनॉरिटी हो, हिंदुस्तान का इतिहास उसका अपना इतिहास है और यह जरूरी है कि इतिहास को सही तरीके से पढ़ाया जाए ताकि कुछ लोग आतताइयों को अपना हीरो ना मान लें। जैसे माइनॉरिटी और मेजॉरिटी में ब्रेकडाउन करके किसी भी समाज को एजुकेट नहीं किया जा सकता और झूठ के आधार पर किसी भी बच्चे को पढ़ाया नहीं जा सकता। तो इस पर कुछ ऐसा हुआ कि अगली ही मीटिंग में डॉक्टर एस.एल. बहिरप्पा इस कमेटी के हिस्सा नहीं रहे। डॉक्टर एस.एल. बहिरप्पा की जगह अर्जुन देव जी ने ली। अर्जुन देव जी एक लेफ्ट मेंटालिटी के व्यक्ति थे और हिंदुस्तान का इतिहास लिखने वाले लोगों में मार्क्सिस्ट्स और लेफ्टिस्ट्स का एक इतना बड़ा योगदान रहा है कि आपको अपना इतिहास पढ़ते हुए, अपने बच्चों की किताबें पढ़ते हुए 10th की, 12th की, आईसीएसई बोर्ड की और सीबीएसई बोर्ड की यह अनुमान हो जाएगा कि हम जो इतिहास पढ़ रहे हैं या अपने बच्चों को पढ़ा रहे हैं, उसके आधार पर हिंदुस्तान का इतिहास मुगल और ब्रिटिश राज से पहले नगण्य है। हमें राजा विक्रमादित्य के बारे में कुछ नहीं पढ़ाया जाता, हमें चाणक्य के बारे में कुछ नहीं पढ़ाया जाता, हमें चंद्रगुप्त मौर्य के बारे में नहीं पढ़ाया जाता, और हमें पढ़ाया जाता है अकबर एक बहुत ही बड़े एडमिनिस्ट्रेटर की तरह, परंतु हमें राजा कृष्णदेव राय के बारे में कुछ नहीं पढ़ाया जाता। एक सबसे लंबे चलने वाले राज्य के बारे में हमें कुछ नहीं पढ़ाया जाता। हमें यह नहीं पढ़ाया जाता कि किस तरह से कश्मीर के राजा ने अपने ऊपर होने वाले आक्रमणों को बार बार धूल चटाई और उनकी वजह से कई सालों तक आक्रांता हिंदुस्तान की ओर देख नहीं पाए। हमें बप्पा रावल के बारे में नहीं पढ़ाया जाता, हमें अरुणाचल के बारे में नहीं पढ़ाया जाता, हमें यह नहीं पढ़ाया जाता कि किस तरह से गांव के कुछ लोगों ने मिलकर एक ऐसा रुद्र रूप धरा कि ब्रिटिश सरकार वहां पर अपने पांव जमा ही नहीं पाई। हमें आसाम के बारे में नहीं पढ़ाया जाता। तो आखिर क्यों इतिहास को एक अधूरी किताब बनाकर पेश किया गया, या मैं ये कहूंगा कि क्यों इतिहास को मैनिपुलेट करके हमारे सामने रखा गया? अगर हम डॉक्टर एस.एल. बहिरप्पा के शब्दों में कहें तो हमारे इतिहासकारों ने एनसीईआरटी में या हमारी कोर्स बुक्स में इतिहास को कुछ इस तरीके से पेश किया है जैसे कोई दानव अपने स्क्रिप्चर्स का ट्रांसलेशन करता है। उन्होंने बड़ी सहूलियत के साथ इतिहास के पहलुओं को उठाकर इतिहास के कोर्स बुक्स में रखा। जैसे एक एग्जाम्पल लेते हैं कि हमें कई जगह पर मैनिपुलेटेड हिस्ट्री से यह पता चलता है या ऐसा आभास होता है कि अशोका के बाद बुद्धिज्म का हिंदुस्तान में विनाश हो गया। वे कहना यह चाहते हैं कि क्योंकि अशोका के दौर में सैक्रिफाइस यानी बलिदान की प्रथा को खत्म कर दिया गया था, ब्राह्मणों को उनकी दक्षिणा नहीं मिल रही थी और इससे गुस्सा होकर ब्राह्मणों ने कुछ ऐसा कुचक्र चलाया जिसकी वजह से बुद्धिज्म और मौर्य डायनेस्टी समाप्त हो गई। परंतु इसकी असलियत हमें तब पता चलती है जब हम डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की आर्टिकल्स की ओर नजर डालते हैं। डॉक्टर भीआर अंबेडकर जी लिखते हैं कि हिंदुस्तान में बुद्धिज्म का विनाश अशोका के बाद नहीं हुआ।
अपितु जब मुस्लिम इन्वेडर्स आए उन्होंने बुद्धिज़्म के विहारों के ऊपर आक्रमण किया, बुद्धिस्ट्स का कत्लेआम किया। उससे डर कर कुछ बुद्धिस्ट्स या तो तिब्बत भाग गए या नेपाल चले गए। मुस्लिम इन्वेडर्स ने बुद्धिस्ट प्रीस्ट्स को कत्ल करके यह सुनिश्चित कर लिया कि बुद्धिस्ट हिंदुस्तान में आगे पनप ना पाए। लेकिन वहीं दूसरी ओर अपनी बात को जस्टिफाई करने के लिए हमारे इतिहासकार इस तरीके से इस पॉइंट को रखते हैं। वे कहते हैं कि हिंदुस्तान में टर्किश इन्वेडर्स की नज़र बुद्धिस्ट विहारों पर पड़ी, क्योंकि बुद्धिस्ट विहारों में बहुत पैसा था, बहुत वेल्थ थी, इसलिए वे लालच के मारे उन बुद्धिस्ट विहारों पर गए और उन बुद्धिस्ट का कत्लेआम किया, जिसकी वजह से बुद्धिज्म यहाँ पे ख़त्म हुआ। तो आप देख रहे हैं, दो पहलू प्रस्तुत किए जाते हैं। एक पहलू कि ब्राह्मण्स की वजह से बुद्धिस्ट्स का सर्वनाश हुआ, दूसरा पहलू कि टर्किश इन्वेडर्स हिंदुस्तान आए। वे बहुत ही सहूलियत के साथ यह बताना भूल जाते हैं कि टर्किश इन्वेडर्स बेसिकली मुस्लिम इन्वेडर्स ही थे। परंतु बात यहीं खत्म नहीं होती। यही इतिहासकार हमारी किताबों से निकलकर सीरियल्स और पिक्चर्स की ओर बढ़ जाते हैं। जब ये सीरियल्स और पिक्चर्स की ओर बढ़े तो आपने देखा होगा हमारे यहाँ सीरियल बने टीपू सुल्तान द ग्रेट। उसमें टीपू सुल्तान का महिमा मंडन किया गया, लेकिन उस सीरियल में ये कहीं नहीं बताया गया कि किस तरह से टीपू सुल्तान ने हिंदुओं का कत्लेआम मचाया। जब मैं हिंदुओं की बात कर रहा हूं तो मैं उस धरती पर पैदा होने वाले लोगों की बात कर रहा हूं। मैं उन लोगों की बात नहीं कर रहा हूं जो कि बाहर से इन्वेडर के तौर पर आए थे। आज जब हम किसी भी इतिहास के पन्ने को लोगों के सामने रखते हैं और सच्चाई को सामने लाने की कोशिश करते हैं, तो यही इतिहासकार या उनके स्टूडेंट्स आपको बीच सड़क में बदनाम करने की कोशिश करते हैं। लड़ाई आज भी वही है कि इतिहास को सही तौर पर पढ़ाया जाए। माइनॉरिटी और मेजॉरिटी को इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि जो इतिहास हिंदुस्तान का है वही इतिहास हिंदुस्तान में पैदा होने वाले किसी भी व्यक्ति का है। परंतु इतिहास सही तरीके से पढ़ाया जाना, इतिहास की सच्चाई लोगों के सामने लानी, यह अति आवश्यक है। अब यदि हम इतिहास के पहलू से निकलकर एजुकेशन के और आयामों को देखें तो हमें यह भी पता चलेगा कि हिंदुस्तान की एजुकेशन पहले गुरुकुल के ऊपर निर्भर थी। गुरुकुल सिस्टम को तोड़ने वाले मैक्यूले का एजुकेशन सिस्टम आज भी हम लोगों ने अपनाया हुआ है। गुरुकुल का मतलब केवल यह नहीं कि वे आपको वेद पढ़ाएं या संस्कृत पढ़ाएं। गुरुकुल एक ऐसी पद्धति थी जिसे आप वर्क बेस्ड एजुकेशन सिस्टम मान सकते हैं। गुरुकुल में रहने वाले लोग सोशल एक्टिविटीज को पढ़ते थे, जानते थे, राजनीति को लोगों के बीच में रहकर समझते थे। इसीलिए भिक्षा मांगना उनका एक रोज का नियम था। वे साइंस को केवल किताबों तक सीमित नहीं रखते थे, अपितु साइंस के पढ़े हुए सारे एक्सपेरिमेंट्स वे स्वयं करते थे। यही वर्क बेस्ड एजुकेशन सिस्टम का हिस्सा है जो आज देश विदेश की बड़ी यूनिवर्सिटीज अपने बच्चों को करा रही हैं। लेकिन हिंदुस्तान में जहां पर इसका जन्म हुआ, वहां गुरुकुल सिस्टम आज भी धूल खा रहा है। गुरुकुल सिस्टम का प्रभाव हिंदुस्तान में कुछ ऐसा था कि आप कुतुब मीनार में लौह स्तंभ देखें या बैंगलोर में खड़ा लौह स्तंभ देखें तो आपको ज्ञात होगा कि लोहार कितने कुशल थे कि उन्होंने एक ऐसी मेटलर्जी तैयार करी जो आज भी जंग नहीं खा रही है। इसका मतलब गुरुकुल सिस्टम की वजह से जो एजुकेशन था वह लोगों में बहुत ही अंदर तक घुसा हुआ था, हर स्तर पर घुसा हुआ था। इसका मतलब जो कारीगर वर्ग था वह समाज में एक उचित स्थान पर था, उसका अपना एक आदर था। तो हिंदुस्तान में मुगल साम्राज्य और ब्रिटिश साम्राज्य से पहले कई विश्वविद्यालय थे। वे विश्वविद्यालय इस प्रकार के थे कि बाहर से लोग वहां पढ़ने आते थे। जिंक मेटल का एक्सट्रैक्शन भी हिंदुस्तान में ही सबसे पहली बार हुआ। जिंक एक ऐसा मेटल है जिसका एक्सट्रैक्शन उसकी ओर से बहुत ही मुश्किल होता है, लेकिन हिंदुस्तान ने यह सबसे पहले किया। हिंदुस्तान ही वह जगह है जहां पर सबसे पहले
आर्टिफिशियल बर्फ बनाई गई, परंतु यह आपके इतिहास में कहीं नहीं है। मिसफायर के इस एपिसोड से जो ये बात हम आज आपके साथ कर रहे हैं, उसका मतलब यह है कि हम अपने इतिहास की तरफ नजर घुमाएं, इन टेक्स्ट बुक से बाहर निकलें, रोमिला थापर जैसे इतिहासकारों से बचें और देखें कि हमारे लोग, हमारे यहाँ रहने वाले लोग किस तरीके से अपने इतिहास से खेलते आए हैं। हम अगर मनुस्मृति के ऊपर डिबेट करना चाहते हैं तो पहले उसे पढ़ें और यह जानें कि हर किताब को लिखने से पहले उसके ऊपर एक कमेंट्री लिखी गई है। जिस तरह हमारे कॉन्स्टिट्यूशन की कमेंट्री प्रियम्बल है। प्रियम्बल हमको यह बताता है कि कॉन्स्टिट्यूशन को किस तरीके से पढ़ा जाए, किस तरीके से समझा जाए, उसकी कोर वैल्यू है क्या। अगर किसी शब्द के दो मतलब निकलते हैं तो आपको कौन सा मतलब समझना है। उसी तरीके से हम अपने सारी किताबें, हम अपने सारे वेद, हम अपने सारे पुराण या हम अपनी सारी लिखी हुई कहानियों और कानून की किताबों को पढ़ें। हम अपने पूर्वजों की कहानियों में से हम रीति रिवाज हटाकर सच्चाई को समझने की कोशिश करें। हम अपने पूर्वजों की द्वारा सुनाई हुई कहानियों में से अंधविश्वास को हटाकर सच्चाई को जागृत करें। मिसफायर के एपिसोड में आज इतना ही, लेकिन कुछ खबरें हैं जिसके बारे में हम बात करना चाहेंगे। इस हफ्ते कई डेवलपमेंट्स हुए हैं। हिंदुस्तान के विषय में WHO ने ये कहा है कि हिंदुस्तान ने बहुत पहले लॉकडाउन अपने देश में कर दिया है और ये बहुत ही दूरदर्शी सोच थी और हिंदुस्तान के इस करेजियस मूवमेंट की वो सराहना करते हैं। बावजूद इसके हिंदुस्तान में कई जगह पर, जहां आपने देखा होगा, तबलीगी जमात के लोग और भी कई कम्युनिटीज़ के लोग अभी भी एक साथ देखे जा रहे हैं, घूमते हुए देखे जा रहे हैं। प्रशासन को बहुत ही सख्ताई करनी पड़ रही है, कहीं जगह पर मार पिटाई की खबरें भी आई हैं, परंतु यह सब ज़रूरी है। यह सब इम्पॉर्टेंट इसलिए हो जाता है कि वे लोग जो बाहर घूम रहे हैं, केवल वे अपने लिए खतरा नहीं है, लेकिन वो खतरे को लेके आते हैं बाकी के लोगों के लिए भी। यदि यह चेन जो कोरोना वायरस की है इस देश में नहीं टूटी तो आपका लॉकडाउन बढ़ता ही रहेगा, कोई ना कोई बीमार होता रहेगा और वह दूसरे के लिए एक स्प्रेडिंग एजेंट बन के तैयार खड़ा है। दूसरी ओर ब्रिटिश गवर्नमेंट ने यह ऐलान कर दिया है कि वे मई एंड तक अपने लॉकडाउन को बढ़ा के रखेंगे। वहीं बांग्लादेश में भी नए केसेस कोरोना वायरस के आने लग गए हैं। उत्तराखंड में फिर कुछ नए केसेस आए हैं। ये सारे केसेस तबलीगी जमात के लोगों के हैं। दिल्ली में कुछ नए केसेस बढ़े हैं। ग्रेटर नोएडा में भी पाम ओलंपिया में 2 केस आए हैं, एक लेडी और उनकी बेटी का। महाराष्ट्र अभी भी सबसे बुरी तरीके से प्रभावित क्षेत्र में है। तो मैं आप सबसे ये निवेदन करूंगा कि अपने घर में रहें, सेफ रहें, अपने बच्चों के साथ रहें, सेफ रहें, बाहर कम से कम निकलें, जितनी आपकी ज़रूरत है उस ज़रूरत को पूरा करें, अपने घर में रहें, वर्क फ्रॉम होम, एंजॉय एट होम। मिलते हैं मिसफायर के अगले एपिसोड में। तब तक के लिए जय हिंद।